अस्सलाम वालेकुम। अगर आप पूरे रायवन रोड के ऊपर कमर्शियल या रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी इंस्टॉलमेंट बेसिस पे तलाश कर रहे हैं तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ बैरिया ऑर्चर्ड फेज 4 में बनते हुए मॉल बैरिया स्काई की ऑन साइट लोकेशन के ऊपर। यहाँ पर आपको 4 ईयर इंस्टॉलमेंट प्लान ऑफर किया जा रहा है और जस्ट 20% डाउन पेमेंट के साथ आप अपनी कमर्शियल या रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के ओनर बन सकते हैं। इस प्रोजेक्ट की लोकेशन बहुत ही आउटस्टैंडिंग है और प्रॉपर्टी यहाँ पर 100% ग्रो करेगी और आने वाले वक्त में आपको इस प्रॉपर्टी से मैक्सिमम कैपिटल गेन और हाई रेंटल रिटर्न्स मिलेंगे। बनते हुए मॉल में अपनी इन्वेस्टमेंट को सिक्योर करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।